हेलो दोस्तों, मेरी वीडियो में फिर से एक बार आपका स्वागत है। आज मैं एक और नई वीडियो लेकर के आया हूं जिससे ऑलमोस्ट सभी लोग परेशान होंगे जिनके पास मारुति की गाड़ी है या और भी गाड़ी में होती है दिक्कतें। ऐसी बात नहीं है। ये वाली जो मैं आज बताने वाला हूं वो होने वाली है रैटलिंग नॉइस की सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूं। क्योंकि कई जगह से ऐसा होता है ना कि रैटलिंग नॉइस आती रहती है गाड़ी में, हमें कोई सोल्यूशन नहीं मिलता उसका। तो आज मैं प्रॉपर सोल्यूशन देने वाला हूँ दो चीजों का। एक तो सबसे ज्यादा परेशान आदमी इससे रहता है, इसको जब खोल के रखते हाथ रखते ना तो कट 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 आवाज करता है। मैंने आपको वीडियो का छोटा सा क्लिप डाला है, उसमें देख सकते हो जिसमें आवाज कर रही है ना। तो ये बड़ी दिक्कत देती है एक तो। और दूसरी है जो अपनी पीछे की पार्सल ट्रे है ना यार, पार्सल ट्रे बहुत ज्यादा दिक्कत करती है। इतनी गंदी आवाज रैटलिंग करती है वो कि बस पूछो मत। तो आज इन दोनों का, इसका और पार्सल ट्रे का मैं सोल्यूशन करने वाला हूँ। आज इसको बिल्कुल नॉइज फ्री कर दूंगा। देखो मैंने एक टेप का यूज किया है, वो टेप मैं आपको आगे दिखाऊंगा जब लगाऊंगा। और जहां भी आप यूज करो ना, पहले कपड़े से सैनिटाइजर से एक बार साफ कर लेना ताकि टेप अच्छे से पेस्टिंग पकड़ पाए। आप माइक्रोफाइबर पे थोड़ा सैनिटाइजर लेना और उससे अच्छे से लगा के साफ कर दोगे तो पकड़ अच्छी हो जाएगी टेप की, और लॉन्ग टर्म में वो आपको फिर सर्व करेगी फिर वहां पे टेप। तो इसकी आज मैंने आवाज एकदम फिक्स कर दी है। देखो अभी नहीं आ रही है, ये मैंने पहले शूट कर लिया है। अब मैं इंट्रो बाद में शूट कर रहा हूँ। मैं भूल गया था इंट्रो शूट करना, क्यों मैं मतलब सच बता रहा हूँ ये मैं आपको। तो अब यहाँ पे ना मैंने सॉल्व कर दिया है, बट इस ये जो आवाज करता था उसकी क्लिप मेरे पास पड़ी है पहले से, वो मैं अब ऐड करके आपको दिखा दूंगा कैसे आवाज करता था। और पार्सल ट्रे का मैंने दिखाई दिया है आपको कैसे क्या आवाज करती है, सॉल्यूशन करने के बाद भी मैंने उसका दिखा दिया है। तो आज की वीडियो में ये सब होने वाला है। जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पहली बार आए तो। अगर आज वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो, क्योंकि मैं यार बहुत ऐसे टॉपिक सेलेक्ट करने की कोशिश करता हूँ जिससे ज्यादातर लोग परेशान होते हैं। जैसे अब रेटलिंग नॉइस हो गई, इंजन से रिलेटेड परेशानी हो गई, सर्विस में जो लूटते हैं लोग उनसे बचाने का हो गया, इस सब गाड़ी का पूरा रिव्यू वगैरह हो गया। तो इस सब को बताने की मैं आपको कोशिश करता हूँ। और इसी गाड़ी का नहीं, अलग गाड़ी का, हर ब्रांड की गाड़ी का मैं रिव्यू करता हूँ, उनकी प्रॉब्लम्स बताता हूँ, सॉल्यूशन देता हूँ। तो आप नए आए तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और ये वीडियो जल्दी से पूरी देखो ताकि आप भी अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर पाओ। चलो आगे शुरू करते हैं। तो भाई मैं अब गाड़ी के अंदर आ गया। तो ये वाला है ना, ये मैंने वैसे रिपेयर कर लिया था, जिसको मैंने ये वाली फोम टेप आती है कि पीछे से हटाते हो ना तो पेस्ट हो जाती है, फोम होता है थोड़ा। तो इस तरीके की आप टेप परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो इसको ना आपको निकालना पड़ेगा। उसके लिए पहले आवाज करता था ये, मैं इसकी ना वीडियो डाल दूंगा एक, आपको पुरानी वीडियो में भी दिखाया जहाँ मैंने डिसएडवांटेज इसके बारे में बताया था ना, वहां भी इसके बारे में बताया। ऐसे ऐसे करते थे ना जब ये कट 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 आवाज करता था। अब देखो, अब नहीं कर रहा, देखो अब मैं पूरा पुश कर रहा हूँ पर अभी आवाज नहीं कर रहा। तो अब यहाँ पहले हाथ रखते थे तो आवाज करता था, मैंने पहले करके दिखाया। अब आप देख लो आवाज नहीं कर रहा है। तो इसके लिए मैंने क्या किया, इसको ना आपको खोलना पड़ेगा। ये खुलता कैसे है, थोड़ा ध्यान से खोलना है। साइड में ना लॉक्स होते हैं इसके पूरे दोनों तरफ, तो उन लॉक को खोलने के बाद आपको ये निकल आएगा। मैं निकाल के दिखा देता हूँ आपको, एक सेकंड रुक। तो ये देखो मैंने निकाल लिया, साइड में दिख रहे हैं ना आपको, ये सब लॉक्स होते हैं। इन लॉक्स की बदौलत ये रुका हुआ होता है साइड में। तो मैंने क्या किया है, अब इसके अंदर ना ये वाली टेप लगा दी है, देखो आप, ये वाली, ये उतार के मैंने इसमें लगा दी है। और मैंने यहाँ पे जो कंपनी देती थी तो इतना बढ़िया मटेरियल देती थी, देखो बस दो ये फोम के नाम पे, इस पर आवाज तो आनी थी। तो मैंने एक जो है यहाँ पे पूरी टेप लगाई है, यहाँ पे टेप लगाई है, दोनों के साइडों में यहाँ पे मैंने टेप लगा दी है और यहाँ पे मैंने टेप लगा दी है, तो अंदर लगा दिया है। तो अब क्या है, अब आवाज नहीं करता है, ठीक है। तो आपको जस्ट ये उतार के ये टेप लगानी है और वापस ये टेप लगा के इसको जस्ट ऐसे लॉक में लॉक फंसा के लॉक कर देना है। बस आपका ये हो जाएगा फिर सक्सेसफुल, ठीक है। फिर ये आपका नॉर्मल हो जाएगा। ऐसे थोड़ा प्यार से ना लगे तो साइडों में पुश कर करके ऐसे लॉक लगा देना, तो इससे आपका ये सॉल्यूशन हो जाएगा, आवाज नहीं करेगा। तो ये मैंने बड़ी मुश्किलों से सोचा कि क्या हो सकता है इसका, पूरा मतलब मैंने रिस्क लिया, इसको पूरा खोला। मेरे को पता नहीं था ये खुलेगा, खराब तो नहीं हो जाएगा, बट मैंने इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए इसको खोला। शोरूम वालों ने भी हाथ खड़े कर दिए थे कि सर हमारे पास ऑप्शन नहीं है इसका कोई भी। तो मैंने खोल के इसका सॉल्यूशन किया है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बहुत मेहनत लगती है ऐसे रिस्क लेके चीजों को सुधारने में खुद से। तो एक तो ये सॉल्यूशन मैंने इसका कर लिया इस टेप के बदौलत। अब दूसरा सॉल्यूशन मैं इस टेप के बदौलत एक और करने वाला हूँ, जो कि होने वाला पार्सल ट्रे। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था पार्सल ट्रे भी इसकी बहुत आवाज करती थी, तो वो भी इसका आज मैं उससे सॉल्यूशन करने वाला हूँ। तो चलो अब मिलता हूँ मैं आपसे सीधा पार्सल ट्रे वाले एरिया में, और फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे कुछ इसका अब हम पार्सल ट्रे का उपाय करने वाले हैं।
तो अब आगे मैं पार्सल वाले एरिया में, यार इतनी गंदी आवाज करती थी कि मैंने इसको उतार के ही रख दिया था। ये क्या है ना, यहाँ पे बार बार आवाज करने लगी थी यहाँ पे टच हो के, जो कि अभी मैं आपको एक बार लगा के दिखा देता हूँ आवाज किस तरीके की करती है। फिर मैं फोम लगा के ट्राई करूंगा कि ये आवाज उससे सोल्व हो पाती है कि नहीं हो पाती है। तो चलो मैं जल्दी से लगा देता हूँ एक बार। मैं अकेला हूँ आज, कोई कैमरामैन नहीं है मेरे हेल्प के लिए, तो सारे काम मेरे को खुद करने पड़ रहे हैं। और थोड़ी विंड नॉइज आ रही हो तो उसके लिए माफी चाहूंगा। आज हवा यार गर्मियों में बड़ी ज्यादा चल रही है। मैं दोपहर में आता हूँ फिर भी हवा बहुत ज्यादा चल रही होती है। तो चलो जल्दी से कर लेता हूँ, फिर आपको मैं दिखाता हूँ। तो देखो मैंने लगा दिया है इसको, अब बताता हूँ किस तरीके की साउंड ये करती थी। देखो आवाज सुनना। तो जब ये चलती है, दचकी वगैरह आती है या कोई वो आता पैथ होल, तो ये इस तरीके की आवाज करती है। तो ये बड़ा इरिटेटिंग लगता था, इसलिए मैंने उतार के रख दिया था। अगर विंड नॉइस आ रही हो तो उसके लिए माफी चाहूंगा यार, हवा बहुत तेज चल रही है। मैं दोपहर में वीडियो बनाता हूँ फिर भी बड़ी हवा चलती है आजकल, पता नहीं क्या है। तो ये इस तरीके की आवाज करती थी। अब मैं इसका देखता हूँ कुछ फिक्स करने का कोई सोल्यूशन मैं निकाल पाता हूँ या नहीं। तो चलो मैं ट्राई करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि कुछ हो पाता है या नहीं हो पाता। ये वाली टेप के मैंने छोटे छोटे पीस काट करके देखो यहाँ पे लगा दिए हैं इस तरीके से, इधर और इधर, क्योंकि मेन आवाज यहाँ पे भी प्लास्टिक आपस में भिड़ता है तो वो भी धचकियों में आवाज करता है। तो एक यहाँ पे लगा देना आपको इस तरीके से। अब यहाँ पे ये नहीं मिलती तो कोई भी आप इतनी देखो इतनी डेंसिटी वाली फोम टेप वगैरह ले सकते हो, वो यूज कर सकते हो आप। तो इधर मैंने लगा दिया है और उधर लगा दिया। अब मैं यहाँ पे लगाऊंगा। यहाँ पे लगाने से पहले इसको थोड़ा सैनिटाइजर से साफ कर लेना ताकि पेस्टिंग अच्छी हो सके, क्योंकि इसमें पॉलिश वगैरह लगी हुई हो सकती है। तो ये साफ करने के बाद यहाँ पे पेस्टिंग अच्छी होगी टेप की। तो मैं इसे जल्दी से साफ कर लेता हूँ। मैंने अब इस पे सैनिटाइजर ले लिया है और मैं इसको पूरे को अच्छे से साफ कर दूंगा। ये देखो यहाँ पे मैंने इसको पूरा अच्छे से 3-4 बार साफ करके सफेद साफ कपड़े से इसको पोंछ दिया। अब ऐसे ही मेरे को देखो यहाँ पे ना अब रफनेस सी आ गई है, इस पे टेप अच्छे से चिपकेगी। और ऐसे ही मेरे को इधर ही ये सैनिटाइजर लगा हुआ है, इससे ही मैं इधर कर दूंगा ऐसे। ये देख पा रहे हो, थोड़ी विंड नॉइज आ रही होगी उसके लिए माफी चाहूंगा, बस थोड़ा सा देर बेयर करो। कोशिश करूंगा मैं एडिटिंग में इसको कम कर पाऊँ। इसको मैंने साफ कर दिया, साफ कपड़े से वाइप कर दो। अब सीधा मैं टेप लगा के मिलता हूँ आपसे, क्योंकि विंड नॉइज बहुत ज्यादा आ रही है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ना टेप लगा दी है, देखो वहां से वहां तक, और उसके अंदर भी वहां टेप लगाई थी, वो मैंने आपको दिखाई दी थी। तो इस तरीके से लगाई है मैंने टेप। अब देखता हूँ मैं साउंड कर रहा है कि नहीं। तो ये देखो, अब वो रैटलिंग वाली नॉइज नहीं आ रही है। अभी मैं मार रहा हूँ इसलिए थोड़ी यहाँ पे टेप की जरूर नॉइज आ रही है, बट ये वैसे रैटल नहीं करेगा अब। तो ये भी एक सॉल्यूशन हो गया। हालांकि मैं कोशिश करूंगा, ये व्हाइट टेप बेकार लग रही है। कोई सिंगल पतली वाली फॉर्म टेप मिल जाएगी ना ब्लैक कलर की, तो कलर इसमें ब्लेंड हो जाएगा और ऐसे गंदा नहीं लगेगा देखने में। तो ये इसका एक पॉसिबल सॉल्यूशन था, जो सॉल्यूशन भी क्या मैंने जुगाड़ किया है इसका। तो जुगाड़ में थोड़ा ऐसा ही होता है, मारुति के ना अंदर से बिल्ड थोड़ी फिट एंड फिनिश ऐसी होती है, हर तरह से बोलने की कोशिश करती है गाड़ी, तो उसको चुप करना पड़ता है। तो ये सॉल्यूशन था इसका, मैंने बता दिया आपको, ठीक है।